वेलकम गाइस, वेलकम टू डॉक्टर अनिल बॉस चैनल। सो दिस इज चैप्टर 16 फ्रॉम केडी त्रिपाठी। सो वी आर गोइंग टू स्टडी टुडे ड्रग्स फॉर द कफ एंड ब्रोंकियल अस्थमा। सो आई होप यू ऑल अंडरस्टूड दैट वी आर एनी वेलेटेड वे विल स्टार्ट विथ दिस। सो ड्रग्स फॉर कफ। सो यू नो वॉट इज कफ, राइट? सो कफ इज नथिंग बट इंक्रीज रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ ट्रकियोब्रोंकियल ट्री। ओके, इंक्रीज रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ ट्रकियोब्रोंकियल ट्री। सो इट इज प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। यस, ओके। सो इट पोसेस इट्स पर्पज इज बींग एक्सपल्शन ऑफ अ रेस्पिरेटरी सिक्रेशन ऑफ foreign particles from air passages. Of course, what is its purpose? So foreign particle रहेगा, foreign particle को बाहर निकालना है air airway से, ठीक है, respiratory system से. So this is only purpose. So it occurs due to the stimulation of mechano and chemoreceptors in the throat, okay, which are respiratory passage of the stretch receptor. Understood? Why this cough receptor cough occurs? Because there is a stimulation. Okay, stimulation of what? Stimulation of mechano and stimulation of chemoreceptors. Where they are present? They are present in throat. They are present throughout the respiratory passage, and they are stretch receptors. Okay, in the lungs. So all these, once these are stimulated, then cough will occur. Okay, so cough may be useful or useless. So sometimes it is useful and sometimes it is useless. So useless cough is nothing but non-productive. Okay, so productive cough is what? Useful. Okay, means they secrete, they cough out the secretion which are located in respiratory passage. Okay, but non-productive cough should be suppressed. Okay, because that can harm our respiratory system. Okay, but useful or the productive cough serves to drain the airway. Okay, so that airway is drained in useful cough, so its suppression is not desirable, may even be harmful, except if the amount of expectoration achieved is small compared to the effort of continuous coughing. Means if he is coughing very less, if the patient is coughing less, okay, I'm sorry, if coughing is more and but expel out amount is very less, okay, very less, then that cough is need to be suppressed. But if it is productive, means once it is, if it is it's expelling lot of secretion with minimum coughing, so we will not suppress that cough. Okay, I hope you have understood. Okay, now, so what we call the cough with expectoration and cough without expectoration. Okay, so dry cough we can also call as a cough without expectoration, and productive cough we also call it as a cough with expectoration. Okay, so may even be harmful except if the amount. Okay, apart from the specific remedies like antibodies, which we will see in the box. Cough may be treated as a symptoms or non-specific therapy. Okay, means without antibiotic, means apart from antibiotic, will suppress is with non-specific therapy, like without except antibiotic, what we can do, the pharyngeal demulcents are lozenges, cough drops, in linters containing syrups, glycerin and licorice. Okay, all these are pharyngeal demulcent. Second one is expectorant. Expectorant is nothing but mucokinetics. Okay, what they expel out the thing which are in the track. Okay, foreign track, bronchial secretion, like secretion enhancer. Okay, bronchial secretion enhancer. What are all the sodium is the bronch, sodium or potassium citrate, potassium iodide, gonefacin or yafi glycerol gonocalate, balsam of the tolu vasaka or ammonium chloride. All these are
एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोमेनेटिक एंड द ब्रोंकियल सिक्रेशन. सेकेंड वन इज अ म्यूकोलाइटिक, ब्रोम्बेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, कार्बोक्सिस्टीन और एसिटाइल सिस्टीन. ऑल दीज आर म्यूकोलाइटिक. ओके देन एंटीट्यूसिस, व्हाट आर ऑल द एंटीट्यूसिस? एंटीट्यूसिस आर कफ सेंटर सप्रेसेंट. ओके सो व्हाट आर ऑल दैट? ओपोइड्स. ओपोइड्स आर वन ऑफ द कफ कफ सेंटर सप्रेसेंट लाइक कोडीन, इथाइल मॉर्फिन एंड पोलकोडीन. नॉन ओपोइड्स आर ऑल्सो देयर लाइक नॉस्कोपिन, डेक्सलोरमेथरफेन और क्लोरफेडिनोन. एंटीहिस्टामिनिक्स आर ऑल्सो देयर क्लोरफेनिरामाइन मेलेट, क्लोरफेनिफेन, प्रोमिथाजिन. प्रोमिथाजिन इज वन ऑफ द ड्रग विच इज एंटी हिस्टामिक. ओके पेरिफेरली एक्टिंग लाइक प्री पिनॉक्स डाइजिन. एडजुवेंट एंटू एंटी एंटीट्यूसिस, वॉट आर ऑल द? ब्रोंकोडायलेटर, सालबुटामोल एंड टर्बुटेलिन. ऑल दीज आर एडजुवेंट एंटीट्यूसिस. ब्रोंकोडायलेटर, सालबुटामोल एंड टर्बुटेलिन. Demulsants, demulsants and the expectorants. These are demulsants and expectorants. Okay, we'll see. The pharyngeal demulsants soothe the what they do? They soothe the throats and reduce the efferent impulse from the inflamed or irritated pharyngeal mucosa, and thus provide the symptomatic relief in the dry cough arising from the throat. Okay, so what they do? They will soothe the throat. Okay. And if it is not soothed, means suppose this is throat, okay, suppose this is throat, okay, this is throat. Suppose if it is dry, it is not soothed, then what? This area will give a signal, or this efferent nerves will give signal to the respiratory center. So it will respond back, okay, resulting in cough. So once it is smooth, so that irritation is not there, so the efferent ending will not get stimulated. Okay, so hence it will reduce the coughing. Okay, it is nothing but provides only symptomatic relief are there. Now expectorants are mucovinates, they are drugs which is believed to increase the bronchial secretion or reduce the its viscosity and facilitates its removal by coughing. Sodium and potassium citrate are considered to increase the bronchial secretion by salt action. So potassium iodide is secreted by bronchial glands. Potassium iodide is secreted by bronchial gland, can irritate the airway mucosa. So prolonged use can affect the thyroid function and produce the iodism. It is not used now. So guaifenesin vesica and tolu balsam plant produce products which are supposed to use full. So all these are example. Okay guys, so we'll read examples very far, quite fastly. Okay, so to enhance what they will do, that will enhance the bronchial secretion and mucociliary functions while being secreted by the tracheobronchial glands. So ammonium salts are nauseating and reflexly increase the respiratory secretion. What they do? Ammonium salts are nauseating, means ammonium salts will increase the nausea, okay, and reflexly increase the respiratory secretion. So that will increase the respiratory secretion. So variety of expectorant formulation containing an assortment of the above ingredients, often in the combination with the antitussive and antihistaminics, are marked and briskly promoted. But objective evidence of the efficacy of these is not conclusive. The US FDA has stopped the marketing of all the expectorant except guaifenesin because steam inhalation and the proper hydration may be more useful in clearing the airway mucus. So there is one thing, that steam inhalation and proper hydration, it is very useful in cleaning the airway mucus. Okay. Now mucolytic. So mucolytics are nothing but bromhexin. So a derivative of an alkaloid vesicine obtained from the adatoda vesica. Okay, vesica, adatoda vesica,
So it is bromhexane. It is a derivative of alkaloid vesicine. Vesicine. Okay, vesicine. So which is Erythroda vasata is vasata, and it is bromhexane is made from this plant. So is a potent mucolytic and mucokinetic. So capable of inducing thin or copious bronchial secretions. So it is depolymerizes and mucopolysaccharides directly, as well as by the liberating lysosomal enzymes network of fibers in tenacious sputum is broken. So it is particularly useful if the mucus plugs are present. Side effects are rhinorrhea and the lacrimations, mucosa, gastric irritation, and hypersensitivity. So what is the dose? Dose is 8 mg TDS, means 3 times a day. Okay, adults. In children's, 4 mg BD, means like twice a day, and 5 to 10 years child, 4 mg TDS. Children between 1 to 5 years, it is 4 mg BD, and children's above 5 to 10 years, it is 4 mg TDS. Okay, so adult 8 mg, child below 5 years is 4 mg BD, and child between 5 to 10 years is 4 mg TDS. Okay, it is bromhexine. 8 mg tablet is available. Now, so ambroxol is what? It is a metabolite of bromhexine having a similar mucolytic action, uses and side effect. So the same action as this, okay, and use and side effects are also there. Same. So okay, ambroxol and bromhexine are same. So ambroxol comes in 50 to 30 mg TDS. Dose is what? 50 to 15 to 15 से 30 mg TDS है, और इसके एम्ब्रोलाइट आता है, एम्ब्रोडिल आता है, म्यूकोलाइट आता है. ओके, ऑल दिस. एसिटाइलसिस्टीन. एसिटाइलसिस्टीन इज वन ऑफ द ड्रग. इट ओपन्स डाइसल्फाइड बॉन्ड इन म्यूको प्रोटीन. व्हाट इट विल डू? इट विल ओपन्स द डाइसल्फाइड बॉन्ड इन म्यूको प्रोटीन्स प्रेजेंट इन द स्पूटम. सो मेक्स इट लेस विसिड्स, बट हैज to be administered directly into the respiratory tract. So make sure, देखो, acetylcysteine, what it will do? It will broke or it will open the disulfide bond in the sputum. If this is sputum, this is airway, this sputum got stuck here, yeah, or it is less viscid. So we need to break down the disulfide bond in the sputum. So acetylcysteine we use, but the how it is to be administered, it is administered directly into the airway, respiratory tract. So like inhalation. Okay, so mucomix is one of the tract, mucomix. So mucomix is one drug. This is very useful in ICU setup. Okay, 200 mg, it comes in 200 mg per ml injection and 1 to 5 ml ampoules. So injectable solution may be nebulized after inhalation, means nebulized and instilled through the tracheostomy tube. So if the patient is what is it to, if tracheostomy tube means if patient is on ventilator, so if it has tracheostomy done, so we can push that this injection they are directly in the track. So acetylcysteine is this. So very important, this drug is very important, very frequently used in ICU. So do read this. Carbocysteine. What is carbocysteine? Carbocysteine, it will liquefy the viscid system, viscid sputum, sorry, viscid sputum in the same way as acetylcysteine. So the same carbocysteine and acetylcysteine both has same action and is administered orally 250 to 750 mg TDS. So this is the one drug which can be given orally, but this is in directly into the respiratory tract. So carbocysteine is the one which we can give on OPD basis also. Okay, so some patients of the chronic bronchitis have been shown to benefits. So one who has a chronic bronchitis, so
उनको बहुत ज़्यादा यूजफुल हुआ है. सो इट मे ब्रेक द गैस्ट्रिक म्यूकोजल बैरियर ऑल्सो एंड इज कॉन्ट्रा इंडिकेटेड इन द पेप्टिक अल्सर पेशेंट. सो इफ द पेशेंट इज अ पेप्टिक हैज अ पेप्टिक अल्सर सो वी कैन नॉट गिव दिस कार्बोसिस्टिन. ओके सो साइड इफेक्ट्स आर गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट एंड रैशेस. सो द ड्रग विच इज म्यूकोडाइन 375 mg कैप्सूल इज देयर म्यूकोडाइन और डायरेक्टली कार्बोमोक्स इज वन ऑफ द. ओके सो सो इट इज ऑल्सो अवेलेबल इन द एमोक्सिसिलिन एंड सेफलेक्सिन कॉम्बिनेशन फॉर ट्रीटमेंट ऑफ अ ब्रोंकाइटिस एंड ब्रोंकियाक्टिस एंड साइनोसाइटिस. सो वी कैन गिव दिस इन कॉम्बिनेशन विथ एंटीबायोटिक्स. कार्बोसिस्टिन इज ऑल्सो अवेलेबल इन द कॉम्बिनेशन विथ एमोक्सिसिलिन एंड सेफलेक्सिन. सो एमोक्सिसिलिन सेफलेक्सिन कैन बी गिवन. सो यू नो नॉट ड्रग 375 डोज. डोज इज वॉट 375 375 mg कैप्सूल. सो वी विल गिव इट विद एमोक्सिसिलिन एंटीबायोटिक. नाउ एंटीट्यूसिव. वॉट इज एंटीट्यूसिव? एंटीट्यूसिव ओके बिफोर दैट लेट मी सी दिस. वॉट इज दिस स्पेसिफिक ट्रीटमेंट अप्रोच टू द कफ. ओके लेट सी इशियोलॉजी ऑफ कफ एंड ट्रीटमेंट अप्रोच. सो वॉट इज इशियोलॉजी? ट्रीटमेंट डिपेंड्स ऑन द इशियोलॉजी. ओके मेक श्योर ट्रीटमेंट डिपेंड्स ऑन इशियोलॉजी. सो अपर एयरवे ट्रैक इन्फेक्शन होगा सो अप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक दे दो, ट्रीट हो जाएगा. स्मोकिंग या फिर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस ब्रोंकियेक्टेसिस होगा उसके चलते कुछ हुआ है तो सीसेशन मतलब छोड़ दो स्मोकिंग. अवॉइडेंस ऑफ अ पोल्यूटेंट्स मीमिलेशन पोस्चुरल ड्रेनेज. ओके इफ पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस है उसके वजह से हो रहा है तो एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग दे देना. इफ अस्थमेटिक कफ है ठीक है तो इनहेलेशन देना उसको बीटा टू अगोनिस्ट ड्रग का या फिर कॉर्टिकोस्टेरॉइड या फिर हाइपरट्रोपियम दे देना. ठीक है कफ इन द पल्मोनरी इयोसिनोफिलिया होगा तो उनको दे देना डाइथाइल कार्बामेजेपिन साइट्रेट या फिर इनहेल कॉर्टिको स्टीरॉयड. सो पोस्ट नेजल ड्रिप ड्यू टू द साइनोसाइटिस सो गिव एंटीबायोटिक नेजल डिकंजेस्टेंट एंड H1 एंटीस्टामिन्स. पोस्ट नेजल ड्रिप ड्यू टू द एलर्जिक राइनाइटिस इज अवॉइडेंस ऑफ प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर कॉर्टिकोस्टेरॉइड नेजल स्प्रे एंड H1 एंटीहिस्टामिनिक्स. गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स अगर होगा तो उसको क्या देना तुमको बेड हेड एलिवेशन मीन्स एलिवेट मतलब ऐसा डायरेक्टली एनालाइज होने का. सो थोड़ा सा 30 डिग्री 45 डिग्री का एलिवेशन करके सोना है. ठीक उसके बाद उसको लाइट डिनर देना है. डिनर में थोड़ा देना है डाइट मॉडिफिकेशन करना है उसको एस टू ब्लॉकर दे देना. ठीक है इसोफेजियल रिफ्लेक्स है ना. सो प्रोटॉन पम्प इनहिबिटर देना या फिर मोजाप्राइड नाम की ड्रग आता है वो दे देना. अगर एस इनहिबिटर एसोसिएटेड कफ है सो मेक श्योर दिस इज कैच. देर इज वन कैच हियर उफ. एक हमारे सर ने हमको एक एग्जाम एक बताया था केस बताया था. इनफैक्ट मैंने भी देखा था कि एक पेशेंट है जो हर एक डॉक्टर के पास ये इस डॉक्टर के पास गया. इस डॉक्टर ने अच्छे से अच्छी दवाई दी ट्रीट नहीं फिर उसने नहीं ठीक हो रहा इसलिए वापस वो दूसरे डॉक्टर के पास. सो वो डॉक्टर ने भी दवाई दी पहले वाले डॉक्टर ने एंटीबायोटिक वगैरह सब दिया नहीं ठीक. तीसरे डॉक्टर के पास गया नहीं ठीक. सो लास्टली मैं जहाँ था वहाँ पर एक वही पेशेंट आया और वो उनको बोला कि सर ऐसा ऐसा है ये मेरा कफ है बहुत दिनों से जा नहीं रहा है दो तीन डॉक्टर को दिखाया है लेकिन ठीक नहीं हो रहा है. सो सर टुक हिस्ट्री ऑफ इट एंड फाउंड टू हैव इट इज नोन केस ऑफ हाइपरटेंशन. ओके सो इट इज नोन केस ऑफ हाइपरटेंशन एंड ही इज ऑन मेडिसिन एस इनहिबिटर. ओके सो एस इनहिबिटर वाज ही इज टेकिंग. ओके सो एंड द कफ कंप्लेंट इज व्हाट? कफ इज ड्राई. सो बिकॉज ऑफ दिस एस इनहिबिटर सो दिस ड्रग विल स्टिमुलेट्स द कफ सेंटर. सो बिकॉज ऑफ दिस ड्रग दिस इज ड्रग इंड्यूस कफ. सो व्हाट वी हैव टू डू? वी हैव टू चेंज दिस टैबलेट देन ओनली दिस कफ विल गो. सो व्हाट सर डिड?
sir change this ACE inhibitor of his antibiotic and start. Okay, so what they do? They ACE inhibitor by losartan. They give losartan, and then said may reduce the cough. Okay. सो इंस्टेड ऑफ एसी इनहिबिटर में से एसी इनहिबिटर जो भी दूसरा एनालप्रिल वगैरह ले रहा था उसके जगह पे लोसार्टन दे दो. दूसरा पोस्ट वायरल कफ, पोस्ट वायरल का नॉन स्पेसिफिक ट्रीटमेंट सबसाइड्स बाय इटसेल्फ. सो इफ देर इज अ वायरल कफ देन नो स्पेसिफिक देर इज ट्रीटमेंट सबसाइड्स बाय इटसेल्फ, ऑटोमेटिकली इट विल गेट सबसाइड. लेट्स गो फर्दर. So this is a really important point, okay guys, so do concentrate on this. Now antitussive, what is antitussive? You know what is antitussive, okay. So this drug will suppress the cough. So these drugs that acts on the CNS, this will act on the CNS to raise the threshold of cough center. So agar ye level pe cough aata tha, अगर ये लेवल पे इरिटेशन हुआ तो कब आता था, तो अब उसने ये इसका लेवल बढ़ा दिया, तब सेम अमाउंट ऑफ स्टिमुलेशन से भी ये नहीं कफ आएगा सेंटर. सो सीएनएस का थ्रेशोल्ड वो बढ़ा देता है, ठीक है, और एक्ट पेरिफेरली इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक टू रिड्यूस द टसल इम्पल्स और बोथ ऑफ दीज एक्शंस बिकॉज दे एम टू कंट्रोल द रैदर दैन एलिमिनेट द कफ. एंटीट्यूसिव शुड बी यूज ओनली फॉर द dry non-productive cough or if cough is noodly tiring, so disturb the sleep or is hazardous hernia, piles, cardiac disease, ocular synergy, ocular surgery, all these are okay guys. So what they are telling, that it only you use this antitussive only in these conditions when high hernia, piles, cardiac arrest and ocular surgery are involved. So in this condition and plus when they have a non-productive cough, then only you suppress the cough, okay, because it is not going to help us. This cough is not going to help us as it is non-productive, okay. So because it can disturb our sleep also, it can be hazardous when these conditions are involved, okay. Now we will see opioids, okay guys. So opioids, in opioids there is a codeine which is very important opioids in our practice. So but this comes under the schedule H, okay guys. So this comes under schedule H with the, which means this is only available on the prescription of doctor, okay. This is not the OTC drug. OTC, you understood that OTC is over the counter drug, okay, over the counter means for this OTC drug you don't need a prescription, okay. So let's see what is opioid. Opioid is nothing but an alkaloid. It is also an alkaloid, okay, like a mucolytic, an expectorant. This is are also alkaloid. So this qualitatively is similar to the less potent than morphine. So it is similar, quality is similar like morphine, but it is less potent like morphine, okay, but it is a more selective for cough, okay, cough center. So it is selectively act on the cough center, okay. So codeine is regarded as standard antitussive. So this is what standard antitussive. Codeine ko hum kya bolte hain? Codeine is regarded as standard antitussive. Okay. And what it do? It suppresses the cough for about 6 hours. Means for at least 6 hours it will suppress your cough. Okay. So the antitussive actions is blocked by. So this antitussive action is blocked by naloxone. ओके, सो इट्स कोडेन की जो एंटीटूसिव एक्शन है वो कौन ब्लॉक करेगा? नेलोक्सन. ओके, इंडिकेटिंग दैट इट इज एक्सर्टेड थ्रू ओपॉइड रिसेप्टर्स इन द सेम ब्रेन. व्हाई? बिकॉज इट विल नेलोक्सन विल गो टू द ओपॉइड रिसेप्टर्स, ओके, इन द ब्रेन. सो दैट्स व्हाई इट विल ब्लॉक द एंटीटूसिव एक्शन ऑफ कोडेन. ओके, नाउ विच मीन्स नेलोक्सन इज वॉट? इट इज द एंटीडोट फॉर कोडेन. Okay, so abuse liability is low but present. Constipation is means of course abuse it, one can get abused to codeine, okay, but it's low.
constipation is the chief drawback. Means when you take these all these substances like codeine and marijuana and all that, so the most important drawback is what? They will get a constipation. Okay, so at higher doses, respiratory depression is also there. Drowsiness will also occur. Of course, drowsiness is there, but and respiratory depression is the higher dose, especially in the children. Children ke andar ye जल्दी हो जाएगा. सो ड्राइविंग मे बी इम्पेयर्ड. ऑफकोर्स ये जब ड्रग लेंगे तो उसके बाद हम पेशेंट को क्या बोलना है कि ड्राइव नहीं करना है. कोडिन लेने के बाद हम पेशेंट को बोलते हैं कि डू नॉट ड्राइव, विच मीन्स इफ द पेशेंट, अगर हमको क्वेश्चन में आया कि वी हैव गिवन वन मेडिसिन एंड दैट एंड वी एडवाइज द पेशेंट नॉट टू ड्राइव, ओके, सो यू डोंट डोंट ड्राइव, सो विच मीन्स हम सोच सकते हैं कि उसको ये कोडेन दिया होगा डॉक्टर ने, इसलिए ये एडवाइस किया. ठीक है, सो इस टाइप के क्वेश्चन भी आ सकते हैं एग्जाम में. ठीक, सो ड्राइविंग, बिकॉज ड्राइविंग इम्पेयर हो जाएगी उसमें, मतलब दिखेगा नहीं, ड्राउजीनेस आ जाएगी इसके वजह से. ठीक है, दूसरा लाइक मॉर्फिन, इट इज कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन अस्थमेटिक एंड द पेशेंट्स विद अ डिमिनिश रेस्पिरेटरी रिजर्व, ओके, शुड बी अवॉइडेड इन द चिल्ड्रन. Okay, this is if the patient is asthmatic, then do not give this morphine. Okay, guys. So, and especially in children, don't give. Now, I hope you all have understood what about codeine. Okay, so dose is 10 to 30 mg. 10 to 30 mg. Okay, if children is 2 to 6 years, and if 2.5 to 5 mg, if children is 6 to 12 years frequently use as a syrup codeine phosphate. Codeine phosphate ka syrup aata hai 4 to 8 ml ka. So codeine ke tablet jo aayenge 15 mg ke aayenge, to lekin dose is tarike se 2 to 6 years hoga to 10 to 30 mg aap de sakte ho. No no no, 10 to dose matlab 10 to 30 mg ka dose hai, lekin agar children 2 to 6 years hoga to 2 to 2.5 mg dena hai, 6 to 12 hoga to 5 to 10 mg dena hai. Okay, सॉरी गलत बोल दिया. सो टैबलेट जो आएगी वो 15 एम जी की आएगी. सो और जो ये आएगा लिंकटस, मतलब जो सॉल्यूशन आएगा कोडन फॉस्फेट का, उसके अंदर 15 एम जी होगा पर 5 ml. ओके, विच मीन्स अगर तुम 10 ml देते हो, इसका मतलब 30 एम जी डोज जा रहा है उसका. ओके, ना फर्दर गोइंग फर्दर, यू विल सी, you can see this, we are studying section 44 and chapter 16. Okay, so now ethyl morphine, what is ethyl? It is also closely related to codeine, which is methyl morphine. Okay, codeine is what? Methyl morphine, and ethyl morphine is another one, and has antiducers, respiratory depression properties also there, but is believed to be less constipating. Okay, so just remember guys, methyl alcohol is a bad alcohol, ethyl alcohol is not that much bad. Okay, so here ethyl morphine, okay, and the codeine is what? Methyl morphine. Only difference is what? Ethyl morphine is cause less constipation. Okay, the action is same. Okay guys, so now dionidone ट्रेड नेम है वो आएगा 16 एम जी का टैबलेट आएगा. इसका भी डोज 10 टू 30 एम जी टी डी एस दे सकते हैं हम लोग. ठीक है, आगे फॉलकोडिन. फॉलकोडिन मीन्स इट हैज प्रैक्टिकली नो एनाल्जेसिक और एडिक्टिव प्रॉपर्टी, बट इज सिमिलर टू द एफिकेसी एज एंटीड्यूसिव, बट इट हैज एनाल्जेसिक और नो एनाल्जेसिक और एडिक्टिंग प्रॉपर्टी, सिमिलर टू एंटीड्यूसिव like codeine, and is long acting, like 12 hours it will get at 10 to 15 mg, half of the codeine and half of the ethyl morphine ka dose. Okay, so fall codeine guys. Now let's see non-opioid. Okay, now we have seen opioid, non-opioid. In non-opioid noscopin is very good drug guys. Okay, noscopin ke syrup bhi aate. Okay, so let's see narcotin ka hota hai wo. So it is also opium alkaloid. Okay, it is made up of benzo isoquinoline series. Okay,
सो इट इज अल्कोलाइड ऑफ बेंजो आइसोक्विनोलिन, बेंजो आइसोक्विनोलिन सीरीज का अल्कोलाइड है ये. ओके, सो इट डिप्रेसेस द कफ. ओके, कफ डिप्रेस करेगा बट हैज नो नार्कोटिक एक्टिविटी. सो व्हाई? बिकॉज इट इज अ नॉन ओपॉइड. ओके, बट इट हैज नो एनाल्जेसिक, इट डोंट हैव एनाल्जेसिक ऑल्सो, एंड डिपेंडेंस इंड्यूसिंग प्रॉपर्टीज ऑल्सो इट नॉट डिपेंडेंस मीन्स इट डोंट कॉज डिपेंडेंसी. ओके, सो इट इज नियरली इक्विपोटेंट एंटीट्यूसिव एज अ कोडिन, मीन्स इट इज एज इक्विपोटेंट एज कोडिन. ओके, स्पेशली यूजफुल इन द स्पाजमोटिक कफ, वेन देर इज अ स्पाजम ना, सो एंड इट इंड्यूस कफ, देन दैट टाइम यू कैन टेक दिस. सो हेड एक एंड नोशिया विल अकर विद बिकॉज ऑफ दिस. ओके, सो ओकेजनली द साइड इफेक्ट इज वॉट? हेड एक एंड नोशिया. सो इट कैन रिलीज द हिस्टामीन एंड प्रोड्यूस अ ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन इन अस्थमेटिकस. ओ गुडनेस, सो दैट्स वाई इट वी यू शुड नॉट गिव दिस इन अस्थमा. ओके, सो वॉट? बिकॉज इट रिलीज द हिस्टामीन एंड कैन प्रोड्यूस अ ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन. सो नाउ द डोज इज सेम एज कोडिन, 10 to 15 to 30 mg. ओके, बट अप टू 2 to 6 ईयर्स यू शुड गिव 7.5 mg, एंड 6 to 12 ईयर्स यू कैन गिव 15 mg. ओके, एंड द ड्र कॉस्कोपिन इज द वन सिरप विच इज अवेलेबल, एंड देर इज अ टैबलेट दैट कॉस्को टैब विच कंटेन्स 25 mg टैबलेट, एंड दिस कॉस्कोपिन इज 7 mg पर 5 ml, विच मीन्स 10 ml अगर तुमने ले लिया तो इसका मतलब 15 mg गया. आगे नाउ देर इज वेरी गुड एंटीट्यूसिव ड्रग दैट डेक्स्ट्रोमिथर्फिन. सो अ सिंथेटिक सेंट्रल NMDA दैट एन मिथाइल डी एस्पार्टेट. ओके, दिस इज सिंथेटिक. ओके, एंड ऑल ऑफ द अबव विच वी स्टडीड सो फार इन एंटीट्यूसिव ऑल आर अल्कोलाइड, दिस आर नेचुरली अकरिंग, एंड दिस इज सिंथेटिक, दिस इज मेड इन द लेबोरेटरी. ओके, सो वॉट इज इट? दिस इज एन मिथाइल एंड डी एस्पार्टेट. ओके, एंटागोनिस्ट. सो इट विल सिंथेटिक, इट विल सेंट्रली, देर इज वन रिसेप्टर, दिस रिसेप्टर इट विल ब्लॉक दिस. ओके, सो विच मीन्स दिस इज एंटागोनिस्ट, एन मिथाइल एंड डी एस्पार्टेट रिसेप्टर, NMDA रिसेप्टर एंटागोनिस्ट. इट इज वॉट? सिंथेटिक सेंट्रल NMDA एंटागोनिस्ट. डेक्स्ट्रोमिथर्फन इज वॉट? सिंथेटिक NMDA receptor antagonist. So the it is the D isomer means dextro isomer has antitussive action. So and L isomer has analgesic isomer. So we want antitussive, so we will use D isomer. Okay, what is L isomer will do? L isomer will do analgesics. So dextromethorphan does not depress mucociliary functions of airway mucosa. So this mucociliary function is not going to depress and is practically devoid of constipating actions, means constipation is not there. Okay, so though the though considered non-addicting, so some drugs abusers indulge in it, but some drugs abuser go in this because it is non-addictive. So the antitussive action of dextro means D, that's why this is dextromethorphan. Okay, dextro D isomer, that's why it is dextromethorphan. Okay, because levomethorphan will all do, levomethorphan will cause cause what? Analgesic effect. Okay, okay, and this dextromethorphan has been rated equivalent to codeine, but some clinical studies have found it to be no better than placebo. Means some says that it is nothing, it has don't effect, it only effect as a placebo. So the it also has some side effect like dizziness, it has dizziness, nausea, drowsiness, and high doses hallucination and the ataxia may occur. So that's why some drug abusers use this in high dose. Okay, so the dose is 10 to 20 mg,
10 to 20 mg. Children 2 to 6 years is 2.5 to 5 mg. And 6 to 12 years it is 5 to 10 mg. So it is common ingredient of many proprietary cuff formulation, of course. So it is very common, and it we can found this in many combination of drug of cuff. Okay, now we will see the clofidianol. Clofidianol is a centrally acting antitussive with a slow onset and longer duration of action. So it will act slowly but will work for longer duration. Okay, so it also has a side effect. It has a side effect of dryness of mouth. It can cause vertigo. It can cause irritability in the patients. So the dose is 20 to 40 mg. Okay, and what is trade name of this is Detigon and Tussigon. So the Tussigon contains 20 mg per 5 ml. Okay, this is Linctus with ammonia. So chloride 50 mg and methanol 0.25 mg is there in Tussigon. Now we'll see antihistaminic, guys. So what antihistaminic? Antihistaminics is H1 antihistaminics have been conventionally added to the antitussive expectorant formulations, and they afford relief in the cough due to their sedative and anticholinergic actions, but lack the selectivity for the cough center. So it will not act selectively on the cough center, but it will give relief from cough. Okay, why? Because they have a sedative and anticholinergic action, but it also, of course, it will not selectively act on cough center. So they have no expectorant properties. Of course, they don't have expectorant properties, but may even reduce secretion by anticholinergic action. So anticholinergic action is what secretion will get reduced, of course. So they have been specially promoted for cough in respiratory allergic states. So though their lack of efficacy in the asthma is legendary. Are you getting this line? Have you got this line? They have been specially promoted for cough in respiratory allergy. So they don't have expectorant property. Okay, guys. And what they have written here? They have been specially promoted for cough, which means it is only for cough in allergic states. Okay. So their lack of efficacy in asthma is legendary, means they lack their efficacy in asthma, means no effect in asthma. Okay, and chlorpheniramine CPM. Okay, so CP, only CP. Okay, if they add their maleate, then it becomes CPM. Okay, so it is dose is 2 to 5 mg. Diphenhydramine is 15 to 25 mg, and promethazine is 15 to 25 mg. So phenargon includes this promethazine. Okay, phenargon 5 mg per 5 ml is elixir, which is usually commonly used. Okay, second generation antihistaminics is fexofenadine, loratadine, etc. are ineffective. Chlorpheniramine and diphenhydramine and promethazine 15 to 25 mg, which is phenyramine, phenargon 5 mg per 5 ml, are commonly used. Okay, and second generation antihistaminics are what? Fexofenadine is the second generation, loratadine is second generation. They are ineffective in. Okay, so now let's see again. So peripheral acting antitussives are what? Prenoxidazine is in contrast to other antitussives. Okay, so this is peripheral acting. Okay, so what we have studied is the centrally acting. Okay, then which this acts peripherally, desensitize the pulmonary stretch. Desensitize the pulmonary stress receptors and reduces the tussle impulse originate in the lung. So it will reduce the tussle impulse, means whatever the impulses originated from the lungs,
okay, so that will desensitize by pranoxidizing. Okay, so they also acts on and also desensitize the pulmonary stretch receptors. So it is indicated in the cuff of bronchial origins. Whatever, if the pathology is originated in bronchus, so we can give this. Okay, the efficacy is, however, is not impressive. Though an old drug developed in Hungary, it has been introduced recently in India. Okay, Hungary, the old drug is developed in Hungary and which introduced in India nowadays. Okay, so 100 to 200 mg TDS tablet is being the pranoxid is the trade name, which comes in 100 to 200 mg preparation. Okay, tablet preparation. Then now we'll study about the bronchodilator. So you all know that bronchodilator is very important drug. Okay, so bronchospasm can induce or aggravate the cough. Of course, bronchospasm ho jayega, fir baad mein cough hoga uske liye. So the stimulation of pulmonary receptor can trigger the both cough also and bronchoconstriction also. So that's why we need to do not stimulate the cough receptor, especially okay, bronchospasm can induce and aggravate the cough. So we need to we do not allow the pulmonary receptors to stimulate. Okay, so especially in the individuals with bronchial hypersensitivity, hyperactivity. So bronchial hyperactivity jinme hogi unme pulmonary receptors ko active nahi karne denge. So bronchodilators relieves the cough. What is bronchodilator will relieve the cough kaise in such individuals and improve the effectiveness of cough in clearing the secretions. Okay, secretion clear kar denge by increasing the surface velocity of airflow. Surface velocity bada dega wo airflow ka during act of coughing. Okay, so this is the action of cough. So they should be used only when the element of bronchoconstriction is present and not routinely. So make sure that guys, bronchodilator, don't use bronchodilator every time. Okay, if there is a bronchoconstriction, then only you can use it. Don't use it because it also has a side effect. Okay, their fixed dose combination with antitussives are not satisfactory because of the difference in the time course of action and the components and the liability of a indiscriminate use, which means ki unka jo preparation aate hai ki antitussive ke sath combination drug aate hai, theek hai, wo itna effective nahi hai because the course of action of that component means cuff is different. That's why we need to use separately, so that will be more effective. So fixed dose combination of a recently acting antitussive when a bronchodilator or with the antihistaminics having high atropinic activity. So what they have atropinic activity, mean anticholinergic activity, and have been banned in India. So don't worry, this is banned in India, so don't use it. But many are still marketed, so marketing is abhi bhi chal rahi hai. So don't give guys because this is banned in India, banned. Okay, because this has atropinic activity. What is atropinic activity? Atropinic activity is what? Increase heart rate. Okay, dryness of mouth. Mouth ka dryness. Ab mere ko likhne nahi aa raha hai yahan par, because mouth se likhna thoda important ho jata hai, difficult ho jata hai. Okay, let's see. The aromatic chest rub is what? Aromatic chest rub is widely advertised as a cough remedy. Okay, though it has been shown to reduce the experimentally induced cough in healthy volunteers. So there is no evidence of benefit in pathological cough. So यहाँ aromatic chest rub एक करके आता है जो बहुत ज़्यादा advertise करते हैं, बोलते हैं कि chest के ऊपर rub करो और तो वो रिड्यूस कर देगा कफ को हेल्दी वॉलंटियर्स में, लेकिन उसका कुछ कुछ भी एविडेंस नहीं है कि वो पैथोलॉजी को ब्रेक डाउन करेगा कफ की. सो नो यूज. ओके, देन सम एंटीट्यूसिव्स एक्सपेक्टोरेंट कॉम्बिनेशन, एंटीट्यूसिव और एक्सपेक्टोरेंट. ठीक है, एस्टेलिन एक्सपेक्टोरेंट, सो दिस साल्बुटामोल इज एंड गुनिफेसिन. ओके, सो दिस इज एस्टेलिन. सो डोज गाइज ये रीड कर लेना, फिर भी बताता हूँ. 100 एम जी पर 10 एम एल सिरप में आता है ये. ठीक है, डोज 10 टू 20 एम एल देना. एस्कोरल
Ascoril C is one of the important drug which is harshly marketed, which contains the codeine. This C is for the codeine, which contains 10 mg, and chlorpheniramine is 4 mg per 5 ml. So chlorpheniramine and codeine. How you will know this core? This is core. Okay, codeine is C. So chlorpheniramine and codeine. So Ascoril contains this. Axaline. Axaline also contains. Axaline contains ambroxol, which is expectorant. Gonifenthrin 50 mg. Salbutamol is there. And menthol is there. Okay. So bronchosolvin is gonfenzine. It contains turbotaline and bromhexine, which is broncho expectorant. Okay, guys. So read this. This is very commonly used. They have benadryl. Benadryl is very. Iski to ad bhi aati hai. Benadryl hai na. So दीज आर सम ड्रग्स, रीड कर लो उसको, आगे चले. सो बहुत सारे कॉस्कोफिन लिंटन्स भी बहुत ज़्यादा यूज होता है, ग्रीलिंगटस भी बहुत ज़्यादा यूज होता है. ग्रीलिंगटस में क्या है देखो, डेक्सट्रोमीथोरफिन है, क्लोरोफेनियम है, गुनोफेसिन है और अमोनियम क्लोराइड है. ठीक है. सो ग्रीलिंगटस सॉफ्ट कस ये है. उसके बाद सॉल्विन एक्सपेक्टोरेंट. टॉसेक्स, टॉसेक्स भी बहुत ज़्यादा यूज होता है. टॉसेक्स के अंदर कोडिन है, कोडिन फॉस्फेट है गाइस. ठीक है. सो इसके अंदर कोडिन फॉस्फेट है, क्लोरोफेनामिना है, क्लोरोफेनामिना मेंथॉल है. उसके बाद ज़्यादा कॉमनली यूज होने वाला तो बस इतना ही है. ठीक है, चलो आगे. सो ड्रग्स फॉर ब्रोंकियल अस्थमा. अब ब्रोंकियल अस्थमा के लिए ड्रग कौन सा है वो यूज करेंगे. ब्रोंकियल अस्थमा क्या है? इट इज कैरेक्टराइज बाय हाइपर सेंसिटिविटी या फिर हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ ट्रंकियो ब्रोंकियल स्मूथ मसल टू वैरायटी ऑफ स्टिमुलाई रिजल्टिंग इन द नैरोइंग ऑफ ट्यूब एयर ट्यूब एंड ऑफन अकंपेन बाय द इंक्रीज सिक्रीशन म्यूकोसल एडिमा एंड द म्यूकोस प्लगिंग. सिम्टम्स क्या आ जाएंगे? डिस्पनिया आएगा, वीजिंग आएगा, कफ आएगा. डिस्पनिया, वीजिंग एंड कफ एंड मे बी लिमिटेशन ऑफ एक्टिविटी. सो इसमें क्या बोला है कि ट्रकियोब्रोंकियल ट्री की हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस हो जाती है. ठीक है, स्मूथ मसल की उसके और थोड़ा भी स्टिमुलाई मिला तो स्टिमुलाई क्या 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 हो सकता है? एक एलर्जन हो सकता है, कौन सा भी, डस्ट हो सकते हैं या फिर एनी एनवायरमेंटल चेंज, एवरीथिंग. ओके, सो उसके वो फिर क्या होगा, उसके वो ऐसा हो गया तो उसके वजह से वो जो ट्रकियोब्रोंकियल जो नैरो ट्यूब होंगे वो सारे एयर ट्यूब होंगे, वो सारे एयर ट्यूब नैरो हो जाएंगे तो उनका लूमेन छोटा हो जाएगा. सो नैरो हो जाएंगे तो एक्सपेक्टोरेंट का इनहेल और एक्सपेक्ट करने के लिए बहुत तकलीफ होगी. ठीक है. सो जब भी वो एक्सपेक्टोरेट करेंगे या फिर एक्सहेल करेंगे, सॉरी एक्सपेक्टोरेट नहीं, सॉरी एक्सहेल जब करेंगे तब वहां से आवाज आएगी. सो वो साउंड को हम लोग बोलते हैं वीजिंग. ठीक है. सो इट इज विसल लाइक साउंड. ओके गाइस, सो डिस्पनिया विल बी मींस डिफिकल्टी ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो जाएगी, फिर बाद में कफ हो गया और कुछ कुछ ये होते हैं जहाँ पर म्यूकोसल एडिमा हो जाते हैं और वहां पर सिक्रेशन भी ज्यादा बढ़ जाता है. सो ये है अस्थमा. नाउ अस्थमा इज नाउ रिकॉग्नाइज्ड टू बी द प्राइमरली इंफ्लेमेटरी कंडीशन. सो अभी अभी क्या बोल रहे हैं जाना कि ये अस्थमा एक इंफ्लेमेटरी कंडीशन है. ठीक है गाइज, सो अंडरस्टूड गाइज, दिस इज इंफ्लेमेटरी कंडीशन, सम आर सेइंग दिस. सो वन वन मोर थिंग गाइज, दिस ब्रोजेडेक्स, लुक ऑन लेफ्ट साइड. This contains bromhexine, gonfenzine 100 mg, turbotaline, menthol. So this turbotaline is what? Short acting beta bronchodilator. Okay, beta 2 agonist. So Brozedex is quite good syrup. Okay, quite famous. So that's why I bola. अपने market में available है. सो हो गया, ये इंफ्लेमेटरी कंडीशन है. सो इंफ्लेमेशन अंडरलाइंग हाइपर एक्टिविटी, ऑफकोर्स हाइपर एक्टिविटी. सो वो ओवरऑल क्या बोल रहे हैं, अस्थमा इज इंफ्लेमेटरी कंडीशन अंडरलाइंग हाइपर एक्टिविटी. ओके, सो एन एलर्जिक बेसिस कैन बी डेमोन्स्ट्रेटेड इन मेनी एडल्ट. सो हायर परसेंटेज ऑफ पेडियाट्रिक पेशेंट्स आर देयर. सो मीन्स सॉरी, सो ये जो कंडीशन है वो ज़्यादातर पेडियाट्रिक पेशेंट में दिखाई देती है. इन अदर्स वराइटी ऑफ ट्रिगर फैक्टर लाइक इन्फेक्शन, इरीटेशन, पॉल्यूशन, एक्सरसाइज, एक्सपोजर टू कोल्ड एयर एंड साइकोजेनिक. सो दिस कैन ऑल्सो एक्ट एज अ ट्रिगर फैक्टर फॉर अस्थमा. ओके,
Then extrinsic astema is there and intrinsic astema is there. What is extrinsic astema? Extrinsic astema is mostly episode is it is mostly episodic means आता है जाता है. So and less prone to a status asthmaticus. आएगा जाएगा और उसके बाद status asthmaticus मतलब main astema के अंदर नहीं जाएगा. Intrinsic astema is tends to be perennial. ठीक है मतलब साल में एक बार आएगा और status asthmaticus is more common. So बहुत ज़्यादा इसका attack आएगा episode आएगा. ठीक है. So mast cells present in the lungs and inflammatory cells recruited as the result of initial reaction produce of a multitude of a mediator by following process. So इसमें क्या होगा mast cells और inflammatory mediators वहां पर चले जाएंगे. ठीक. So this release of mediator store in the granules. Okay. So like histamines, protease enzymes and TNF alpha. These are the inflammatory mediators. Okay. Will play a role in asthma. Which are they? Histamine, protease enzymes, and TNF. Okay, guys. So then, so also there is a release of phospholipids from the cell membrane, followed by mediator synthesis within the minute. So PG, LT, and PF. Okay. So all these will get release of phospholipids from cell membrane. Okay, by mediator. So, वो कौन कौन करेगा पीजी एल टी और पी एफ. ठीक है. सो एक्टिवेशन ऑफ जीन्स फॉलोड बाय प्रोटीन सिंथेसिस. सो क्या होगा तीसरा क्या होगा जीन का एक्टिवेशन चलो चल जाएगा समझ एक घंटे के अंदर. सो एक वापस बताता हूँ. सो दिस विल व्हाट इज वट एवर विल हैपन इन अस्थमा इमीडिएटली क्या होगा इमीडिएटली देर इज अ रिलीज ऑफ मीडिएटर्स. ओके कौन कौन से हिस्टामिन प्रोटीज एंजाइम्स और टीएन अल्फा. ठीक है. उसके बाद कुछ मिनट में ठीक है विद इन सम मिनट्स सो देर विल बी रिलीज ऑफ फॉस्फोलिपिड्स फ्रॉम द सेल मेम्ब्रेन. ओके सो कौन रिलीज करेगा दिस मीडिएटर सिंथेसिस दिस पीजी एलटी एंड पीएफ. ओके उसके बाद कुछ एक घंटे में विद इन एन आवर देर इज एन एक्टिवेशन ऑफ जीन. ओके क्यों उस किसके बाद प्रोटीन सिंथेसिस के बाद. सो उसमें कौन कौन आएगा सो इंटरल्यूकिन और टीएनएफ अल्फा विल प्ले अ रोल. ओके दीज मीडिएटर्स टुगेदर कंस्ट्रिक्ट्स द ब्रोंकियल स्मूथ मसल. ऑफ कोर्स दिस पीजी एलटी पीएफ टीएनएफ इंटरल्यूकिन एंड ऑल विल कंस्ट्रिक्ट्स द स्मूथ मसल एंड कॉज द म्यूकोसल एडिमा एंड हाइपरेमिया. हाइपरेमिया ऑफ कोर्स रेडनेस सो या फिर ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज हो जाएगा वहां का. Produce the viscid secretion and all resulting in the reversible airway obstruction. So asthma is what? Reversible disease, na? So reversible airway obstruction will be there. So the inflammation perpetuates itself by cell to cell communication and recruitment of more and more inflammatory cells. So क्या होगा वहां पर recruit होगा किसका होगा inflammatory cells का बहुत ज्यादा होते रहेगा cell to cell communicate होते रहेगा और उसके बाद वहां पर इंफ्लेमेटरी सेल्स का रिक्रूटमेंट होता रहेगा. सो ब्रोंकियल स्मूथ मसल हाइपरट्रॉफी विल बी देयर. सो इंक्रीज इन द पॉपुलेशन ऑफ म्यूकस सिक्रेटिंग सेल्स. ऑफ कोर्स ब्रोंकियल स्मूथ मसल की हाइपरट्रॉफी होगी मतलब बढ़ जाएगा तो उसके वजह से क्या होगा म्यूकस सिक्रेटिंग सेल्स और पॉपुलेशन म्यूकस सिक्रेटिंग सेल का पॉपुलेशन भी बढ़ जाएगा. उसके बाद ब्लड सेल्स भी वहां पर इन्वॉल्व हो जाएंगे अकर्स ओवर टाइम. ओके एंड देन डैमेज टू द ब्रोंकियल एपिथेलियम. ओके सो ब्रोंकियल एपिथेलियम को डैमेज हो जाएगा और विल एसेंचुएट द हाइपर एक्टिविटी. सो ऑल दीज आर द कंडीशंस ऑल दीज आर द प्रोसेस और द स्टेप्स इन इन विच इन अस्थमा. ओके सो अगेन द वेगल डिस्चार्ज टू द ब्रोंकियल मसल इज एक्सहेल. ओके सॉरी एनहांस रिफ्लेक्सली. सो इसके वजह से और क्या होगा वेगल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या इसके वजह से वेगल रिस्पॉन्स वगैरह मतलब कोलिनर्जिक एक्शन हो जाएगी. कोलिनर्जिक एक्शन होगी मतलब ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन होगा उसके बाद सिक्रेशन भी बढ़ जाएगा. सो एयरवे रीमॉडलिंग प्रोग्रेसिंग वर्सनिंग इन द डिजीज. सो अंडरस्टूड ऑल दीज आर. सो ये सारी स्टेप्स को बार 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 सुन लेना सो हो जाएगा. अब सीओपीडी क्या है. सीओपीडी इज ऑल्सो एन इन्फ्लेमेटरी डिजीज ऑफ लंग कैरेक्टराइज बाय द प्रोग्रेसिव एम्फाइजिमा. प्रोग्रेसिव एम्फाइजिमा. ओके सो एल्वियोलर डिस्ट्रक्शन हो जाएगा वहां पर और ब्रोंकियोलर फाइब्रोसिस इन द वेरिएबल प्रोपोर्शंस. सो लॉस ऑफ ब्रोंकियोलर इलास्टिसिटी लीड्स टू द क्लोजर ऑफ स्मॉलर एयर ट्यूब्स ड्यूरिंग एक्सपिरेशन. सो देर इज वॉट ब्रोंकियोलर इलास्टिसिटी
चली जाएगी, देर इज लॉस ऑफ ब्रोंकियल इलास्टिसिटी, और उसके वजह से क्या होगा, विच विल लीड्स टू द क्लोजर ऑफ स्मॉलर एयरवे ट्यूब्स ड्यूरिंग एक्सपिरेशन। सो एक्सपायर करते समय वहां पर उसका स्मॉल एयरवेज का एयरवे ट्यूब्स क्लोज हो जाएगी, ठीक है। सो दीज एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन इज असेंचुएट ड्यूरिंग द एक्सरसाइज कॉजिंग शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ। सो ये कब होगा, सो एक्सरसाइज इंड्यूस उस समय, ठीक है। सो द एक्सपायरेटरी एयर फ्लो लिमिटेशन डज नॉट फ्लक्चुएट मार्कली ओवर द लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, बट बट देर आर एक्सपायरेशन ऑफ एक्सपायरेशन आर प्रेसिपिटेटेड बाय द रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। सो दैट्स वाई वी कॉल दिस डायग्नोसिस एज ए ई ऑफ सीओपीडी। ओके, सो वॉट इज दिस सी, दिस इज एक्सपायरेशन, सो दिस इज एक्सपायरेशन, दिस इज अक्यूट, सो अक्यूट एक्सपायरेशन ऑफ सीओपीडी। Okay, so the patient was known case of COPD, but he was admitted for this acute exacerbation of that symptoms. So of COPD. Okay, so it is clearly related to the smoking and characteristically starts after the age of 40. So quitting of smoking reduces the rate of decline in the lung function. Rate of decline in the lung function. So agar wo lung ka function kam hona, वो कम कर देगा अगर स्मोकिंग छोड़ दिए तो। सो ब्रोंकोडायलेटर्स आर प्रिवेंट, सॉरी ब्रोंकोडायलेटर्स प्रिवेंट्स द क्लोजर ऑफ पेरिफेरल एयर ट्यूब ड्यूरिंग एक्सपिरेशन। सो ब्रोंकोडायलेटर विल हेल्प इन सीओपीडी। वो क्या करेंगे, वो जब एक्सपायर करेगा जो एयरवे खुल नहीं रहा था, सो वो क्या करेगा, एयरवे को खुला ही रखेगा, ओके उसको क्लोज होने नहीं देगा, सो अच्छे से हम लोग एक्सपायर कर पाएंगे। सो अफोर्ड सिम्टोमेटिक रिलीफ इन सीओपीडी पेशेंट, बट इम्प्रूवमेंट इन द फोर्स एक्सपायरेटरी वॉल्यूम इन फर्स्ट सेकेंड दैट इज एफ ई वी वन फॉलोइंग इनहेलेशन ऑफ द शॉर्टनिंग सॉरी शॉर्ट एक्टिंग बी टू अगोनिस्ट इज जनरली लेस 15 लेस देन 15% 15.15। सो एन इंक्रीजिंग पार्ट ऑफ एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन इज इरिवर्सिबल। सो दिस इंक्रीजिंग पार्ट ऑफ द एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन इज इरिवर्सिबल। ओके गाइस, so asthma is reversible, COPD is quite irreversible if it is higher degree. Now I hope you have got some knowledge from this. Okay, so approach to the patient, kaise approach to the patient and treatment, treatment ke liye kya karna hai, prevention karna hai apne ko AG aur AB reactions ka, antibody antigen and antibody reaction ka. So antigen antibody reaction, avoidance of antigens, hypersensitization so possible in the extrinsic asthma, and if antigen can be identified. So antigen अगर अपने को पता चला, so वो antigen को जाने नहीं देना, जैसे कुछ भी allergen होंगे वो नहीं जाने देना है, जैसे dust वगैरह ये सब जाने नहीं, तो वो avoid करते हैं। दूसरा हमको क्या करना है, neutralization of IgE, मतलब IgE is what, immunoglobulin E, ठीक है। So उसके लिए अपने को पास एक drug है, omilizumab. Omilizumab is one of the drug which we use to neutralize the IgE, that is reaginic antibody. Reaginic antibody we called IgE is reaginic antibody. So the suppression of inflammation and bronchial hyperactivity, for that we will use the corticosteroid. Okay, so inflammation or bronchial activity को suppress करने के लिए हमको corticosteroid का use करना पड़ेगा। उसके बाद चौथा step है हमारा prevention of release of mediator. So mediator को release नहीं करने देना है, तो उसके लिए हमको mast cell stabilizer चाहिए। So mast cell stabilizers क्या है, ketotifen और सोडियम क्रोमोग्लाइटेट, ना क्रोमोग्लाइकेट, आई थिंक इट्स ओके, लेट्स सी। उसके बाद एंटागोनिज्म ऑफ अ रिलीज मेडिएटर, सो ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट, एंटीहिस्टामिन्स और पीएफ एंटागोनिस्ट, ऑल दिस वी कैन यूज। ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट कौन सा है, ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट मोंटेलुकास्ट और सेफेलुकास्ट, और उसके बाद एंटीहिस्टामिनिक हम दे सकते हैं सिट्रिजिन एंड ऑल, सो पीएफ एंटागोनिस्ट भी हम दे सकते हैं। सो दीज फाइव स्टेप्स आर देयर to treat the asthma. Okay, so even there are 6, 7, and 8 step. So what is that? So constrictor neurotransmitter जो होते हैं, जैसे एंटीकोलिनर्ज, जैसे कोलिन वेगल स्टिमुलेशन होता है, तो वेगल स्टिमुलेट को नहीं होना है, तो उसके लिए हम लोग उसको एंटीकोलिनर्जिक ड्रग देंगे, ठीक है। दूसरा मिमिकिंग द डायलेटर न्यूरोट्रांसमीटर लाइक सिंपैथोमिमेटिक हम देंगे, तो कौन सा, हाइट्रोपिन ऑफकोर्स।
उसके बाद हम डायरेक्टली एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर देंगे, जो उसको बोलेंगे मिथाइलजेंथिन। सो डायरेक्टली एक्टिंग एंड ब्रोंकोडायलेटर देंगे मिथाइलजेंथिन, उसके बाद जो डायलेटर का काम करेगा उसके जैसा मिमिक करेगा वैसे न्यूरोट्रांसमीटर देंगे। उसके बाद दूसरा हम ब्लॉकेड ऑफ, मतलब न्यूरोट्रांसमीटर की तरह काम करने वाला, उसके बाद ब्लॉकेड कर देंगे हम लोग कंस्ट्रिक्टर न्यूरोट्रांसमीटर जो होगा उसको। ओके, सो ऑल दीज आर द स्टेप्स इन्वॉल्व इन आर ट्रीटमेंट। सो नाउ क्लासिफिकेशन, व्हाट इज दैट? इन क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ अस्थमा वी विल सी द फर्स्ट वी विल यूज द ब्रोंकोडायलेटर। सो व्हाट इज ब्रोंकोडायलेटर? बीटा टू सिंपैथोमिमेटिक वी यूज। सो बीटा टू सिंपैथोमिमेटिक इज व्हाट? साल्बुटामोल, टर्बुटावलिन, बामबुटारोल, साल्मेट्रोल, फॉर्मेट्रोल और एफिड्रिल। दिस साल्मेट्रोल एंड फॉर्मेट्रोल आर लॉन्ग एक्टिंग, ओके, एंड साल्बुटामोल एंड टर्बुटालिन आर शॉर्ट एक्टिंग। नाउ देन वी यूज द डायरेक्टली एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर इज वॉज मिथाइलजेंथिन। सो इन दैट दिस इज थियोफाइलिन विच कम्स इन एनहाइड्रेस कंडीशन, एंड अमाइनोफाइलिन, अमाइनोफाइलिन वी यूज आईवी, एंड कोलीन थियोफाइलेट, थियोफाइलिनेट, हाइड्रोक्सी इथाइल थियोफाइलिन, थियोफाइलिन इथेनोलेट ऑफ पाइपराइजिन एंड डॉक्सोफाइलिन। डॉक्सोफाइलिन वी टेक इन टैबलेट फॉर्म ऑल्सो। सो एंटीकोलिनर्जिक, इन एंटीकोलिनर्जिक वी यूज आइपराट्रोपियम ब्रोमाइड एंड टायोट्रोपियम ब्रोमाइड। सो मेक श्योर आइपराट्रोपियम ब्रोमाइड इज नॉट एन मिथाइलजेंथिन, ओके, इट इज अ एंटीकोलिनर्जिक ड्रग, बट दिस ऑल्सो कम्स अंडर द ब्रोंकोडायलेटर। ओके, देन फर्दर ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट। इन ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट ज़ेफिरोलोकास्ट एंड मोंटेलुकास्ट आई जस्ट टोल्ड यू, एंड दिस मास सेल स्टेबलाइजर दैट इज केटोटीफिन एंड दिस सोडियम क्रोमोग्लाइकेट आई जस्ट टोल्ड यू, दैट मीन्स आई एम राइट। ओके, द कॉर्टिकोस्टेरॉइड, यू नो व्हाट आर ऑल द कॉर्टिकोस्टेरॉइड यू यूज, मेनी जिम टेकिंग सिस्टमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड इज व्हाट? हाइड्रोकॉर्टिसोन विच कम्स अंडर द आईवी, प्रेडनिसोलोन इज ऑल्सो देयर, एंड इनहेलेशन देर इज अ बैक्लोमिथाजोन, डायप्रोपेनेट, बुडेसिनॉइड, बुडेसिनॉइड इज द विच कम्स फॉर द इनहेलेशन, नेबुलाइजर, फ्लोटी कैसोन, फ्लोटी कैसोन प्रोपेनेट इज ऑल्सो देयर, एंड फ्लोनिसोलाइड एंड साइक्लेसोनाइड। ओके, साइक्लोसोनाइड, फ्लोनिसोलाइड, फ्लोटी कैसोन प्रोपेनेट, बुडेसोनाइड एंड ब्लेक्लोमेथाजन, डायप्रोपेनेट। देन वील यूज एंटी आईजीई एंटीबॉडी का ओमालीजुमाब, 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 ओमालीजुमाब। ओके, नाउ विल सी सिंपैथोमिमेटिक ड्रग्स। ओके, फॉर दिस डिटेल डिस्कशन विल सी चैप्टर 9, बट नाउ कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस। एड्रेनर्जिक, एड्रेनर्जिक ड्रग्स कॉज द ब्रोंकोडायलेशन थ्रू बीटा टू रिसेप्टर स्टिमुलेशन। ओके, एड्रेनर्जिक ड्रग देंगे हम लोग तो एड्रेनिन, लाइक एड्रेनिलिन ही दे दिया समझ लो, ठीक है? तो वो क्या करेंगे, ब्रोंकोडायलेशन करेंगे बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट करके। सो व्हाट दे विल डू, दे विल एक्ट, दे विल इंक्रीज द साइक्लिक एएमपी फॉर्मेशन इन ब्रोंकियल मसल सेल। ओके, व्हाट दे विल डू, दे विल इंक्रीज द साइक्लिक एएमपी फॉर्मेशन, ओके, इन सेल ऑफ ब्रोंकियल मसल। देन व्हाट दे विल डू, दे विल रिलैक्स, ओके, दे विल रिलैक्स द स्मूथ मसल और रिलैक्स द मसल्स ऑफ ब्रोंकियस। सो इन एडिशन इंक्रीज साइक्लिक एएमपी इन द मास सेल्स एंड अदर इंफ्लेमेटरी सेल्स डिक्रीजेस द मेडिएटर रिलीज। सो व्हाट इट विल डू, इट विल ऑल्सो इन एडिशन टू दिस इंक्रीज साइक्लिक एएमपी इन मास सेल, इट विल ऑल्सो इंफ्लेमेटरी सेल्स को डिक्रीज करेगा और या फिर मेडिएटर से, मेडिएटर रिलीज करने से, ठीक है? सिंस बीटा टू रिसेप्टर्स इन ऑन इंफ्लेमेटरी सेल्स डीसेंसिटाइज क्विकली, ओके, एंड कंट्रीब्यूशन ऑफ दीज एक्शंस टू द बेनिफिशियल इफेक्ट ऑफ बीटा टू अगोनिस्ट इन द अस्थमा। बीटा टू अगोनिस्ट एंड बीटा टू रिसेप्टर ऑन इंफ्लेमेटरी सेल डीसेंसिटाइज वेरी क्विकली। सो दैट्स वाई दिस इज बेनिफिशियल इफेक्ट ऑफ बीटा टू अगोनिस्ट। सो वेन एयरवे इन्फ्लेमेशन इज क्रॉनिक, सो इज अनसर्टेन एंड एट अ बेस्ट मिनिमल। सो एड्रीनर्जिक ड्रग्स आर द मेनस्टे ऑफ द ट्रीटमेंट ऑफ अ रिवर्सिबल एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। ओके, रिवर्सिबल एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन, बट शुड बी यूज कॉशनली इन द हाइपरटेंसिव इश्केमिक हार्ट डिजीज पेशेंट एंड इन दोज रिसीविंग द डिजिटलिस, ऑफकोर्स बिकॉज इट कैन इंक्रीज द हार्ट रेट। ओके, सो दे आर मोस्ट इफेक्टिव एंड द फास्टेस्ट एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर वेन इनहेल। सो इनहेलेशन इज द फास्टेस्ट रूट, राइट?
So through the adrenaline will give, so beta 1 and beta 2 and alpha receptor agonist hai, adrenaline, or isoprenaline also is there. So it is also beta 1 and beta 2 agonist, not only alpha receptor agonist. So in addition to isoprenaline, adrenaline is alpha 1 receptor agonist also, alpha receptor, and are more effective bronchodilators. So it is the selective beta 2 agonist that are now used in the asthma to minimize the cardiac side effect. So these can be used. So like isoprenaline can be used to minimize the cardiac side effect. It's okay. Now salbutamol. In salbutamol, of course, salbutamol we also call it as albuterol. So a highly selective beta 2 agonist. Of course. सिलेक्टिव बीटा टू मीन्स बीटा टू को सिलेक्टिवली वो अगोनिस्ट करेगा, मतलब स्टिमुलेट करेगा, ब्रोंकोडायलेट करेगा. सो कार्डियक साइड इफेक्ट आर लेस प्रोमिनेंट, सो दैट्स वाई वी गिव साल्बुटामोल. सो सिलेक्टिवली इज अ फर्दर इंक्रीज बाय इनहेलिंग ऑफ अ ड्रग. सो दिस ड्रग इफ वी इनहेल देन इट विल एक्ट मोर. ओके, सो इनहेल साल्बुटामोल डिलीवर्ड मोस्टली फ्रॉम द प्रेशराइज मीटर डोज इनहेलेटर. सो MDI, सो मीटर डोज इनहेलेटर जो होता है उससे हम लोग उसको देते हैं. सो इसके अंदर क्या होता है, प्रेशर करके रखते हैं उसको, और जैसे प्रेशर मारेगा वो बाहर जाएगा. प्रोड्यूसेस द ब्रोंकोडायलेशन विद इन द 5 मिनट्स, 5 मिनट के अंदर उसका रिस्पॉन्स चली जाएगा, और उसका एक्शन होता है 2 से 4 घंटे. सो 2 से 4 घंटे तो कुछ तकलीफ नहीं होगी उसको. सो इट इज देयर फॉर यूज टू अबॉर्ट द एंड टर्मिनेट द अटैक ऑफ अस्थमा. सो दैट्स वाई यू नीड टू गिव साल्बुटामोल इनहेलेशन और MDI मेथडोस इनहेलर. ओके, बट इज नॉट सुटेबल फॉर राउंड द क्लॉक प्रोफिलैक्सिस. ऑफकोर्स, सो ये अच्छा नहीं है लेकिन दोपहर को ले, दिन को, सुबह दोपहर रात को, ऐसा राउंड द क्लॉक नहीं दे सकते. सो मसल ट्रिमर्स आर द डोज इनहेल साइड इफेक्ट. ऑफकोर्स मसल ट्रिमर्स होगा, पालपिटेशन होगा, रेस्टलेसनेस होगा, नर्वसनेस होगा, एंड थ्रोट इरिटेशन, एंकल एडिमा ऑल्सो कैन बी अकर. सो मोस्ट इंपॉर्टेंटली मसल ट्रिमर्स इज द मेन साइड इफेक्ट ऑफ दिस इनहेल. But also palpitation, restlessness, nervous, throat irritation and ankle edema are also very common. So hypokalemia is the possible complication. What is possible complication? Hypokalemia means what? Potassium will get less. Okay, so hypokalemia, so level of potassium can drop in salbutamol users. So that's why when your patient is on salbutamol, so you need to check your potassium on regular basis. If it is on regular, if it is, if the patient is taking long term, since long time, salbutamol undergoes the pre-systemic metabolization in the gut wall. So uska metabolization kahan hoga? Pre-systemic, system cell mein jane se pehle gut wall ke andar. Dusra, orally lega to oral bioavailability is a 50%. Oral salbutamol acts for the 4 to 6 hours. So orally lega to uska action kitna der tak hoga? 4 to 6 hours, and is a longer acting and the safer than the isoprenaline, but not superior in the bronchodilator efficacy. अगर bronchodilator के effect अगर देखेगा तो अच्छा है isoprenaline का. Okay, this is isoprenaline we have seen ना, this isoprenaline. Okay, so उसका effect bronchodilator के अंदर देखेगा तो अच्छा है, लेकिन safe अगर देखेगा तो कौन सा है, सेफर साइड में हम लोग को साल्बुटामोल बेस्ट है. अगर ओरली देंगे तो 4 to 6 आवर्स तक उसका एक्शन रहेगा, 50% उसकी बायो अवेलेबिलिटी है अगर हम लोग उसको ओरली देते हैं तो, और गट वॉल से उसका प्री सिस्टमिक मेटाबॉलिज्म स्टार्ट हो जाएगा. सो बिकॉज ऑफ द मोर फ्रीक्वेंट साइड इफेक्ट्स, ओरल बीटा टू अगोनिस्ट थेरेपी इज रिजर्व फॉर द पेशेंट्स हु कैन नॉट डायरेक्टली सॉरी हु कैन नॉट करेक्टली यूज इनहेलर और एज अ अल्टरनेट एडजुवेंट ड्रग्स इन द सीवियर अस्थमा. Again, I am telling you this. See, because more frequent side effect, of course, इसके side effect ज़्यादा है, और इसलिए oral beta 2 agonist is reserved for the patients who cannot correctly use inhaler. जो inhale ठीक से नहीं कर पाएंगे, उनको हम ये देंगे oral, okay, as an alternative. So drug in asthma. So 2 to 4 mg oral उसका डोज है, और 0.25 से 0.5 mg इसका IM या फिर सबक्यूट हम लोग इसको दे सकते हैं, और 100 से 200 माइक्रोग्राम उसको हम लोग इनहेलेशन में देना है. सो इसको अगर हम लोग देखेंगे इसका डोज, तो ये है कि 2 से 4 mg तक हम लोग देंगे ओरली, 0.25 से लेकर 0.5 mg हम लोग इसको देंगे IM और सबक्यूट, एंड
100 से 200 माइक्रोग्राम इसको देंगे हम लोग इनहेलेशन, ठीक है गाइस। देन अस्टालिन हम लोग देखेंगे, अस्टालिन के अंदर देखेंगे तो 2 से 4 mg टैबलेट हम लोग दे सकते हैं उसके। 8 mg सस्टेंड रिलीजिंग टैबलेट आता है, 2 mg फॉर 5 ml सिरप आ जाएगा, 100 माइक्रोग्राम का मीटर डोज इनहेलेटर आ जाएगा, ठीक है। उसका और एक ड्रग का ट्रेड नेम है डेरी हेलर वेंटोर वेंटोरलिन, ये भी ड्रग है। अगे सिंगल एनेंशियोमर प्रिपरेशन ऑफ आर सालबुटामर आर इज देयर, आर सालबुटामोल इज देयर हैज ऑल्सो बीन मार्केटेड, ओके, बिकॉज इट इज ओनली अ सिंगल एनेंशियोमर ऑफ दिस। सो बिकॉज इट इज एक्टिव बीटा टू अगोनिस्ट एंड मोर पोटेंट ब्रोंकोडायलेटर विच मे प्रोड्यूस फ्यूअर साइड इफेक्ट देन द रेसिमेट। सो एनेंशियोमर उसका सालबुटामोल का है वो कौन सा है, आर सालबुटामोल। सो वो क्या है, पोटेंट ब्रोंकोडायलेटर है जो और कम साइड इफेक्ट भी प्रोड्यूस करेगा, मार्केट मार्केट में है। नाउ वी विल सी टर्बुटालिन। सो इन टर्बुटालिन इज वाज इट इज सिमिलर टू द सालबुटामोल इन द प्रॉपर्टीज एंड द यूज। सो सेम हैज रेबुटेन सालबुटामोल का, बस 5 mg ओरल देते हैं इसको और 0.25 mg सब्क्यूट देंगे और 250 माइक्रोग्राम इनहेलेशन में देंगे। टर्बुटालिन के ये भी आता है सिरप भी आता है ना, सो ब्रिकारिक्स 2.5 mg या फिर 5 mg टैबलेट देंगे। मिस्ट इनहेलर मिस्ट हेलर 250 माइक्रोग्राम पर मीटर डोज, तो उस हिसाब से इसका डोज है। लेट्स गो फर्दर गाइस। सो इनहेल सालबुटामोल एंड द टर्बुटालिन आर करंटली द मोस्ट पॉपुलर ड्रग्स फॉर द क्विक रिवर्सल ऑफ अ ब्रोंकोस्पासम। सालबुटामोल एंड टर्बुटालिन इज द मोस्ट पॉपुलर बट शुड नॉट बी यूज ऑन एनी रेगुलर शेड्यूल। सो रेगुलर यूज डज नॉट रिड्यूस द ब्रोंकियल हाइपर एक्टिविटी। सो रेगुलर अगर हम लोग ने यूज किया तो उसका कुछ मतलब नहीं है, कुछ ब्रोंकियल हाइपर एक्टिविटी कुछ कम नहीं करने वाला। सो मे इवन वर्स वर्स भी हो सकता है। सो दिस मे बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिमिनिश रिस्पॉन्सिवनेस सीन आफ्टर द लॉन्ग टर्म यूज ऑफ दिस ड्रग। सो इसका मतलब क्या होगा, अगर वो अगर ज्यादा बार ले रहे लॉन्ग टर्म ले रहे तो कुछ कुछ कंडीशन में उसका इफेक्ट भी कम हो जाएगा। सो रेगुलर यूज ऑल्सो डाउन रेगुलेट्स द ब्रोंकियल बीटा टू रिसेप्टर्स। रेगुलर यूज ऑल्सो डाउन रेगुलेट्स बीटा टू रिसेप्टर। ऑफ कोर्स इट इज एडवाइज दैट द पेशेंट्स रिक्वायरिंग रेगुलर मेडिकेशन शुड बी ट्रीटेड विद इनहेल स्टीरॉयड। सो स्टीरॉयड से हम लोग ट्रीट करें विद और विदाउट इनहेल लॉन्ग एक्टिंग बीटा टू अगोनिस्ट। ओके लॉन्ग एक्टिंग इज वॉट, सालमेट्रोल और फॉर्मेट्रोल। सो वाइल शॉर्ट एक्टिंग बीटा टू अगोनिस्ट इनहेलर शुड बी रेस्ट्रिक्टेड टू द सिम्टोमेटिक रिलीफ फॉर वीजिंग। सो इसका मतलब क्या, जब सिम्टोमेटिक मतलब अस्थमा का अटैक आ गया तो हम लोग उसको शॉर्ट एक्टिंग इनहेलर देंगे, और उसके बाद ये लॉन्ग एक्टिंग जिसको देना होता है लॉन्ग एक्टिंग हम लोग नहीं देंगे, उसके बदले हम लोग उसको क्या देंगे, कॉर्टिकोस्टेरॉइड देंगे, ठीक है। और ज़्यादा अगर रेगुलरली लॉन्ग लॉन्ग टाइम में देंगे उसको मतलब बहुत दिन तक तो उसका इफेक्ट लेस भी हो सकता है। देन बैम्बुटेरॉल, बैम्बुटेरॉल इज वॉट, दिस इज बिसकार्बामेट ईस्टर प्रोड्यूसेस प्रोडक्ट, दिस इज प्रोडक्ट, ओके। बिस कार्बामेट ईस्टर इज द प्रोडक्ट ऑफ टर्बुटेलिन। सो बाम्ब्यूटरॉल, बाम्ब्यूटरॉल इज वॉल इट इज स्लोली हाइड्रोलाइज इन द प्लाज्मा। प्लाज्मा में इसका हाइड्रोलिसिस हाइड्रोलिसिस होगा, हाइड्रोलाइज हो जाएगा और लंग्स बाय सूडोकोलिनिस्टेज, सूडोकोलिनिस्टेज नाम का एंजाइम है वो उसको हाइड्रोलाइज कर देगा टू रिलीज द एक्टिव ड्रग। सो उसके बाद एक्टिव ड्रग रिलीज होगा ओवर 24 आवर्स, तो 24 आवर्स तक वो रिलीज होगा। एंड रिवर्सिबल इनहिबिशन ऑफ सूडो कोलिनेस्टरेज अकर्स इन द डोज डिपेंडेंट मैनर। सो सूडो कोलिनेस्टरेज का इनहिबिशन रिवर्सिबल हम डोज डिपेंडेंट मैनर हम कर सकते हैं। सो इट इज इंडिकेटेड इन द नॉक्चुरनल एंड क्रॉनिक अस्थमा एज अ सिंगल इवनिंग डोज ऑफ 10 to 20 mg ओरल। सो नॉक्चुरनल मतलब रात को अगर जो अस्थमा आता है उसको हम लोग इसको दे सकते हैं, ठीक है। सो बीटा डे इसको नाम देते हैं, बीटा डे ट्रेड नेम है इसका, मार्केट नेम। और उसके बाद बैम्बुडिल, बैम्बुडिल भी नाम है इसका, ठीक है। 10 mg 20 mg का टैबलेट आता है। और ये सालमेट्रॉल, सालमेट्रॉल तो पता है अपने को फर्स्ट लॉन्ग एक्टिंग सिलेक्टिव बीटा टू अगोनिस्ट है विच विद अ स्लो ऑनसेट ऑफ एक्शन एंड यूज बाय इनहेलेशन ट्वाइस डेली शेड्यूल फॉर
फॉर मेंटेनेंस थेरेपी एंड फॉर नॉक्चुरनल अस्थमा। ठीक है, नॉक्चुरनल मतलब क्या, नाइट में, ठीक, बट नॉट फॉर द अक्यूट अस्थमा। सो अक्यूट सिम्टम्स के लिए नहीं देना है, जिसको नॉक्चुरनल आता है उसके लिए देना, नॉक्चुरनल या फिर मेंटेनेंस थेरेपी के लिए, ताकि ना आए। सो इट इज मोर बीटा टू सिलेक्टिव देन साल्बुटामॉल। बीटा टू, इट इज द सिलेक्टिविटी ऑफ साल्मेट्रॉल फॉर बीटा टू इज मोर कंपेयर टू साल्बुटामॉल। ओके, सो एज वेल एज मोर लाइपोफिलिक, लाइपोफिलिक भी मोर है, मतलब लिपिड लविंग है, विच प्रोबेबली अकाउंट्स फॉर इट्स लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन। सो लाइपोफिलिक है, इसके लिए इसका लॉन्गर ड्यूरेशन का एक्शन है, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। सो कंसर्न ऑफ अस्थमा वर्सनिंग ड्यू टू रेगुलर यूज ऑफ इनहेल बीटा टू अगोनिस्ट अप्लाइज टू द साल्मेट्रोल ऑल्सो। सो रिसेंट एपिडेमियोलॉजिकल स्टडीज इंडिकेट दैट द रिस्क ऑफ लाइफ थ्रेटनिंग अस्थमा अटैक्स मे बी इंक्रीज बाय रेगुलर यूज ऑफ, लाइफ थ्रेटनिंग अस्थमा अटैक भी हो सकता है अगर हम लोग रेगुलरली बीटा टू अगोनिस्ट यूज करते हैं तो। सो कंकरेंट इनहेल स्टीरॉयड अपीयर्स टू लिमिट दिस रिस्क। सो स्टीरॉयड्स को भी इन बिटवीन यूज करना चाहिए, ताकि ये रिस्क हम कम कर सकते हैं। सो एक्सेस मॉर्टेलिटी अमॉन्ग अस्थमेटिक ट्रीटेड कंटिन्यूअसली विद अ लॉन्ग एक्टिंग बीटा टू अगोनिस्ट इनहेलेशन हैज बीन रिपोर्टेड। हाउएवर द क्लिनिकल स्टडीज हैव शोन सस्टेन इंप्रूवमेंट इन द अस्थमेटिक सिम्टम्स एंड लंग फंक्शंस इन मेजोरिटी ऑफ पेशेंट्स। सो क्लिनिकल पेशेंट, क्लिनिकली हमको ये पता चला है कि ये लंग फंक्शन और अस्थमा का एपिसोड कम करने के लिए ज़्यादा काम आया है। सो कंकरेंट यूज ऑफ इनहेल साल्मेट्रॉल विद इनहेल ग्लूकोट्रॉइड प्रोड्यूस द ग्लूकोकॉर्टिकॉइड प्रोड्यूसेस इफेक्ट इक्विवेलेंट टू द डबल डोज ऑफ द कॉर्टिकॉइड अलोन। सो अगर कॉम्बिनेशन यूज किया तो कॉर्टिकॉइड का डबल डोज के जरा वो काम करेगा। सो इट इज एडवोकेट दैट द लॉन्ग एक्टिंग बीटा टू अगोनिस्ट शुड बी यूज ओनली इन द कॉम्बिनेशन विद इनहेल स्टीरॉयड एंड कंबाइन फॉर्मूलाज आर अवेलेबल। सो इट इज एडवोकेटेड, मीन्स बोला जा रहा है कि भाई दे सकते हो तुम लोग, ज्यादा से ज्यादा दे दो। सो सीओपीडी के अंदर हम लोग देंगे लॉन्ग एक्टिंग बीटा टू अगोनिस्ट आर सुपीरियर। लॉन्ग एक्टिंग हम लोग कब देंगे, सीओपीडी में, एंड टू शॉर्ट एक्टिंग वंस एंड इक्विवेलेंट टू इनहेल एंटी कोलिनर्जिक इन सीओपीडी। तो सीओपीडी में हम लोग लॉन्ग एक्टिंग देंगे और शॉर्ट एक्टिंग कहाँ देंगे, सिम्टोमेटिक अस्थमा। सो दे रिड्यूस द ब्रेथलेसनेस बाय प्रिवेंटिंग एक्सपायरेटरी क्लोजर ऑफ पेरीफेरल एयरवेज एंड अबोलिशिंग द रिवर्सिबल कंपोनेंट ऑफ एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। ठीक है गाइस, सो यहाँ पर हम लोग को एक एग्जांपल्स मतलब यहाँ पर मिलता है, रोटा कैप्स है। ओके गाइस, सो रोटा कैप्स आर देयर व्हिच विल बी इन कॉम्बिनेशन, साल्मेट्रोल और सोरबिड विल आल्सो बी गेट इन कॉम्बिनेशन ड्रग्स व्हिच हैज सेरोफ्लो इज आल्सो देयर। सेरोफ्लो, सेरोफ्लो कंटेंट्स साल्मेट्रोल फ्लुटिकासोन एंड दिस सीरो फ्लो 125 एंड 250 mg कॉम्बिनेशन, दिस इज 100 250 एंड 500 रोटा कैप्स आर देयर। ठीक है, कंबाइन ही नहीं ले रहा था दिस। देन नाउ ओके गाइस, तो फॉर्मेट्रॉल अनदर लॉन्ग एक्टिंग बीटा टू सिलेक्टिव अगोनिस्ट फॉर 12 आवर्स इज द एक्शन व्हेन इनहेल, एंड कंपेयर टू साल्मेट्रोल इट इज द फास्टर एक्शन एंड इट इज यूज ऑन रेगुलर मॉर्निंग इवनिंग शेड्यूल फॉर राउंड द क्लॉक ब्रोंकोडायलेशन। सो फॉर राउंड द क्लॉक ब्रोंकोडायलेशन यू कैन यूज द फॉर्मेट्रोल। 12 to 25 माइक्रोग्राम इज द डोज बाय इनहेल फॉर इनहेलेशन ट्वाइस अ डेली एंड इट ऑल्सो गोन फॉर अटैक। फॉर अटैक्स 12 माइक्रोग्राम्स रोटा कैप्स आर देयर। एफेड्रिन इज द वन ओरल सिंथेटोमिमेटिक ड्रग विच हैज अल्फा बीटा वन बीटा टू एक्शंस। दिस विल एक्ट लाइक एड्रिनलिन एंड कॉजेस अ माइल्ड स्लोली डिवोटिंग डेवलपिंग ब्रोंकोडायलेशन लास्टिंग फॉर 3 to 5 आवर्स। सो इट इज कंस्टिट्यूएंट ऑफ ओल्डर कॉम्बिनेशन फॉर्मुलेशन, ओल्डर कॉम्बिनेशन फॉर्मुलेशंस एंड इज यूज फॉर द माइल्ड टू मॉडरेट क्रॉनिक अस्थमा। सो बिकॉज ऑफ द लो एफिकेसी एंड द फ्रीक्वेंट साइड इफेक्ट इट इज नॉट प्रिफर्ड नाउ। सो लो एफिकेसी है इसकी और फ्रीक्वेंट साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसको हम यूज़ नहीं करते। ठीक है सो ओके गाइस, सो वील स्टॉप हियर बिकॉज वीडियो इज ऑल्सो गेटिंग लॉन्ग। सो वील सी दिस फर्दर चैप्टर इन पार्ट टू सेक्शन ऑफ दिस 16 16 चैप्टर पार्ट टू सेक्शन 4। ओके,
So till now, then we'll see methylxanthine and further drugs. Okay. Thank you guys. So if this has added some information in your knowledge, so do like, share, subscribe. This will help me, or this will motivate me to do more videos like this for you. Okay, guys. Thank you. Good day. Stay safe.